Welcome back, students. Now, just because it is in continuity, I would love to call this as 7E rather than calling it as 8A. Right? And we were on, I think, fourth question. So, let us continue. We are on 10th question now. These are all tough questions, students. न्यूक्लियर फिजिक्स के क्वेश्चन में स्टूडेंट्स की नॉर्मली कैलकुलेशंस में नाक जाते हैं, राइट? बिकॉज़ इसकी कैलकुलेशन बहुत ही टीडियस है और मैंने बोला वैसे आप राउंड ऑफ भी नहीं कर सकते हो, देयर इज नो चॉइस ओनली, राइट? आप कैलकुलेटर भी यूज नहीं कर सकते हो, दैट मींस यू आर टोटली डिपेंडेंट ऑन योर स्किल्स. क्वेश्चन नंबर 10, says an alpha particle of 10 million electron volt collides head on with copper nucleus whose Z is 29. Acha, so energy diya beta 10 million electron volts, that means it is 10 into 1.6 into 10 to minus 13 joule, because million hai na beta, agar khali electron volt hota to 10 to minus 19. Atomic number of these is 29 and is reflected back. The minimum distance of approach. Oh, this is closest distance of approach. पूछा है बेटा, मतलब actually ये जीजर मार्जर experiment का question हो गया. शायद गलती से ये assignment में आ गया. This is जीजर मार्जर experiment वाला formula. We have to find out distance of closest approach. Remember this बेटा, half mv square. Kinetic energy is to be compared with potential energy, that is 1 upon 4 pi epsilon naught, charge 1, charge 2, upon distance between them. Kinetic energy of alpha particle is to be compared with potential energy of the system. So half mv square is equal to 1 upon 4 pi epsilon naught, charge number 1 is ZE, which is copper nucleus, charge number 2 is 2E, which is helium nucleus, upon R naught. Right? ये बेटा आपको दिया गया है. This is being given to you. ये आपको मालूम है 9 into 10 to 9, right? R naught is the unknown. Rest everything is known to you. R naught is the unknown. I am not wasting time on the calculations. आपका आंसर आएगा A. Distance of closest approach होता है बेटा of the order of Fermi. That means it is something into 10 to minus 15 meters. या तो समथिंग इनटू 10 टू माइनस 13 सेंटीमीटर, बस ये ध्यान रखना. इट इज समथिंग इनटू 10 टू माइनस 15 मीटर या तो समथिंग इनटू 10 टू माइनस 13 सेंटीमीटर. द बम्बार्डिंग पार्टिकल कम्स वेरी क्लोज टू द न्यूक्लियस एंड द क्लोजेस्ट डिस्टेंस इज अबाउट ऑफ द ऑर्डर ऑफ फर्मी. सो दिस वाज क्वेश्चन नंबर 10. आर वी ऑन क्वेश्चन नंबर 17? न्यूक्लियर रिएक्टर का क्वेश्चन बेटा. अभी तक मैंने न्यूक्लियर रिएक्टर सिखाया नहीं है, तो थियरी क्वेश्चन. एक बार मैंने न्यूक्लियर रिएक्टर सिखा दिया तो ये फटाफट होने भी वाला है. बट टेम्पररीली ऑन होल्ड, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. समथिंग रियली रियली न्यू, समथिंग रियली रियली डिफरेंट. यू माइट हैव नॉट एक्सपेक्टेड ऑल्सो कि इसका सोल्यूशन कैसे लिखने का. सो क्वेश्चन नंबर 18 really tough. You can rank it as the question of JEE mains, or else you can rank it as a question of NEET high level. Also tough question. The mean lives of radioactive substance are 1620 years. Mean life of substance number 1 is 1620 years. Mean life of another substance is 405 years. ध्यान से देखो बेटा, this is 4 times this. This value is 4 times the नीचे वाला value. Okay? And we are to alpha emission and beta emission. The time during which 3/4 of the atoms will decay. Apply common sense. 3/4 decay. इसका मतलब 1/4 remains, 3/4 decays, मतलब 1/4 remains. तो उसको कितना टाइम लगेगा, ये आप लोगों को ढूंढना है. चेक दिस प्लीज बेटा, ये तो लिखा है ना मैंने, ओवरऑल लैम्डा इज लैम्डा ऑफ अल्फा प्लस लैम्डा ऑफ बीटा.
that is 1 upon mean life is 1 upon mean life for alpha and 1 upon mean life for beta. इसका मतलब ये हुआ कि सेम लैम्डा इज लैम्डा 1 प्लस लैम्डा 2 दैट मींस 1 अपॉन टाइम इज 1 अपॉन टाइम 1 प्लस 1 अपॉन टाइम 2 दैट मींस 1 अपॉन टाइम इज 1 अपॉन 1620 प्लस 1 अपॉन 405 इसका मतलब ये हुआ कि 1 अपॉन टाइम इज 5 अपॉन 1620 है ना 1 प्लस 4 एंड देयरफॉर t इज इक्वल टू 1620 upon 5, 5 is a 50, 5 4 is a 10, 5 4 is a, so t are 324 years, t are 324 years, बराबर, now, मुझे ये पूछा गया कि कितने टाइम में इतना एटम्स बचेगा कि जाएगा, 3, 4, 5, 7 will decay, now I know, I would love to continue my solution here, n is equal to n naught e raised to minus lambda t. Right? N is equal to n naught e raised to minus lambda t. And therefore, I will go for n naught upon n. T e raised to lambda t. E raised to plus lambda t. N naught upon n is 1 upon this. Therefore, n naught upon n is e raised to lambda. Lambda upon n 1 by t is written. And this is t. This is bond. That means it is e. Yes or no. Right, for a value has 4 because this n0 upon n is 4. That means 1/4 remains. So if n is 1/4 of n0, that means n0 upon n is 4. So 4 is equal to e raised to lambda t. Right, when you solve this, aapka answer aa raha hai 449 years. आपका आंसर आ रहा है 449 years time ढूंढने के लिए, right? Exponential function is 2.73 value. तो इसको बोलना पड़ेगा log of 4 to the base t is equal to lambda t. जब आप सॉल्व करोगे, आपका आंसर आएगा 449 years. मैंने बोला था कि बहुत ही tough calculations है इसके, please be very very careful. इसका एक similar question मैं आपको बोलता हूँ, आप practice कर सकते हो. सॉल्व असाइनमेंट नंबर 4 का क्वेश्चन नंबर 22 एज पर माय रिपोर्ट्स क्वेश्चन नंबर 22 मतलब बेटा आपका ये क्वेश्चन भी हुआ और ये क्वेश्चन भी हुआ. ओके ये दोनों क्वेश्चन हुआ. प्लीज बी वेरी अलर्ट अबाउट द कैलकुलेशंस. इसके कैलकुलेशंस एकदम ध्यान से देखना. राइट वैसे चार्जेस के बहुत कम है ये क्वेश्चंस के. But if they want to ask something really tough, something different, to decide the rank, to decide the top rank, they may ask you something like this. They may ask you something like this. So as I said, totally a different formula. Totally a new formula, which I already proved for you. Next one. Are we on? Question number 20. Are we on question number 20 of assignment number 3? The binding energy per nucleon of carbon 12 is 7.68 and that for carbon 13 is 7.47. Then what is the energy required to remove a neutron from carbon 13? Carbon 13 may say ek neutron nikalna hai. So carbon 613 gives me carbon 612 plus 1 neutron as you see. Now, binding energy per nucleon for carbon 12 is 7.68. ये energy बेटा 7.68 और ये energy है 7.47. एकदम ध्यान से देखो बेटा, ये जो star वाले values दिए ना, it is binding energy per nucleon. ये जो star वाले values है वो binding energy per nucleon है. एक nucleon के लिए इतना energy है. ये number of nucleons है. ये number of nucleons है. तो ना आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. राइट पर न्यूक्लियन ऑफ दिस इज द एनर्जी देयरफॉर 13 न्यूक्लियन सो हाउ मच इज दैट. सो व्हाट इज द बाइंडिंग एनर्जी फॉर 13 न्यूक्लियंस ऑफ कार्बन 13. बाइंडिंग एनर्जी फॉर 13 न्यूक्लियंस ऑफ कार्बन 13 इज 13 * 7.47.
What is binding energy for 12 nucleons of carbon 12? This is 12 into 7.68. So, ये दोनों का जो difference आएगा, that will be the energy required here. मैं इसको question mark करके रखता हूँ. So, what is question mark का answer? It is 13 into 7.47 minus 12 into 7.68. ये बेटा आपका answer होगा. मैंने पहले ही बोला था, मैं बार बार बोल रहा हूँ, इसके कैलकुलेशन बोरिंग है, इसके कैलकुलेशन बोरिंग है, कुछ नहीं कर सकते, रफ जजमेंट दे सकता हूँ. दिस इज 13 इनटू 7.5 एप्रोक्सीमेटली. सो 37 का 91 एंड 30 का आ गया 6.5. दिस इज एप्रोक्सीमेटली 97.5 एंड दिस इज 12 इनटू 7.75 ले लो, राइट. 12 7 का 84 और 12 का 34 9. 84 एंड 9 91 का आपका आंसर एप्रोक्सीमेटली 4 पॉइंट समथिंग आएगा. आपका आंसर एप्रोक्सीमेटली 4 पॉइंट समथिंग आएगा. आपका आंसर आया सी. और ऐसे आगे जाके बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं, आगे जाके बहुत सारे क्वेश्चंस आने वाले हैं. सो प्लीज बी वेरी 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 अलर्ट. आई वुड लाइक टू रैंक दिस आल्सो एज वन ऑफ दी फेवरेट्स ऑफ दी एग्जामिनर. आई वुड लाइक टू रैंक दिस एज वन ऑफ दी फेवरेट्स ऑफ दी examiner. So please be very careful. I have been telling you again and again and again. Students lose marks in this kind of problems because of the calculations. So put in more efforts for this particular assignments. Put in more efforts for this particular assignments. This was question number I think 18. No, this was question number 20. Are you on question number 23? Are we on question number 23? Pushing a style acha. You can read this as a kind of a good theory question. Masses of 2 isobars, copper 2964 and zinc 3064. Is bar beta energy nahi diya hai, mass diya hai, mass. Iska mass hai 63.9298. U ka matlab hota hai, U ka matlab hai unified mass, atomic mass. और इसका मास है 63.9292, राइट. देन यू आर एक्सपेक्टेड टू गिव द कंक्लूजन. कॉमन सेंस अप्लाई करो, कॉमन सेंस अप्लाई करो. व्हेन यू गो फ्रॉम ईयर टू ईयर, ये 29 का 30 हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि रिएक्शन बैलेंस करने के लिए इसको E माइनस 10 लिखना पड़ेगा. दैट मींस दिस इज द रिएक्शन ऑफ बीटा इमिशन. दिस इज द रिएक्शन ऑफ बीटा इमिशन. अभी देखो बीटा डीके किधर किधर है, बीटा डीके किधर किधर है. एक तो ऑप्शन ए में है और एक ऑप्शन सी में है. अभी ए में क्या बोला है, जिंक इज रेडिएटिव डिक्वेइंग थ्रू कॉपर टू गिव यू बीटा डीके. मतलब ये रिएक्शन जिंक पहले लिखता और कॉपर बाद में लिखता तो वो ए सही था. मतलब ये गलत है बिकॉज हम लोगों ने कॉपर से शुरू किया है, जिंक पे लैंड किया है, कॉपर से शुरू करके जिंक पे लैंड किया है. That means this must be the radioactive isotope of copper resulting into zinc by beta emission. बहुत अच्छा question, very very nice question. मतलब आपका answer हो गया C. आपका answer हो गया C. Are we on 26th question? Are we on 26th question? थोड़ा tricky है, क्योंकि भी ऐसा. A sample of radioactive material has mass m and decay cap constant lambda. Molecular weight is बड़ा M and Avogadro's number is Ma. Then the initial activity of the sample is actually simple बेटा, actually simple. इधर मैं column बनाता हूँ, देखो simple column है, mass, number of atoms. अगर बेटा पूरा mass होता तो पूरे number of atoms होते, जिसको आप Avogadro's number बोलते हो. Therefore इसका left out mass है, तो कितने number of atoms होने चाहिए? तो इसमें काम करते हैं छोटा M बोलेंगे. What is छोटा n? छोटा n इसको m into na upon बड़ा है, upon बड़ा है. ये सब activity हम लोग कैसे लिखते हैं? Activity n lambda. लेकिन यहाँ पे लिखना पड़ेगा n times lambda because वो type के कितने atom से वो लिखना पड़ेगा. That means activity is m upon m times na times lambda. Right? मतलब आपका आंसर हो गया बेटा C. तब थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था, थोड़ा ट्रिकी. मैंने बोला ना इसका लैंग्वेज बोलो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड यूज करते हैं. याद कैसे रखेगा? फुल मार्क के लिए ऑल एटम्स.
intermediate muscle is from intermediate atoms. So intermediate atoms into lambda should be the activity that time. Should be the activity this time. So what you see on the board are the solutions of 23 and 26 of assignment number 3. Nuclear physics. Are we on question number 28? Are we on question number 28? I hope I am reasonably slow in explaining all the MCQs. Ek lecture zyada jayega chalega beta. No problem. Samajh mein aana chahiye sab kuch, wo important hai. So this was 26. Are we on 28th question? Are we on 28th question? Consider the nuclear reaction X 200 gives you A 110 and B 80. Right? आप ऊपर देखोगे तो mass balance नहीं हो रहा है ऊपर है ना? X 200 gives you A 110 and B 80. मतलब और कोई element भी होगा कि जिसमें वो 10 balance करना पड़ता होगा. इसका energy is 7.4 million electron volt per nucleon. Per nucleon. इसका energy है 8.2. और इसका एनर्जी है 8.1. इसका एनर्जी 8.1. सो ऑब्वियसली मास ऑफ द प्रोडक्ट इज मोर देन मास ऑफ द रिएक्टर. लेकिन यहां पे नंबर ऑफ एटम्स ज्यादा है. यू आर एक्सपेक्टेड टू फाइंड आउट द एनर्जी रिलीज. सिंपल बेटा, सिंपल. यहां पे कितना एनर्जी है? 200 × 7.4. यहां पे कितना एनर्जी होना चाहिए? 110 × 8.2 प्लस 8.1 × 80. या तो पहले 80 लिख लो फिर 8.1 लिखो, राइट? प्लस सम क्यू वैल्यू, राइट? इट इज समथिंग लाइक दिस. दिस इनटू दिस इज इक्वल टू दिस इनटू दिस एंड दिस इनटू दिस एंड क्यू वैल्यू, राइट? तो जब आप इक्वेशन सॉल्व करोगे आपका आंसर आ रहा है 70. आपका आंसर आ रहा है 70. ये कैलकुलेशन है, उतने टफ नहीं है, तो आप ट्राई कर सकते हो. ओके, 28 का आंसर आ रहा है ऑप्शन ए. आर वी ऑन क्वेश्चन नंबर 32? मेरा 30 क्यों मिस हो गया भैया? क्वेश्चन नंबर 30 सीधा-सीधा सिनॉप्सिस पॉइंट नंबर, क्वेश्चन नंबर 30 सीधा-सीधा सिनॉप्सिस का पॉइंट है. सिनॉप्सिस पॉइंट देखो, मैं याद कर रहा था. हां, ये ग्राफ है आपका n वर्सेस n नॉट का, राइट? n वर्सेस t का ये ग्राफ है, करेक्ट? सो एक पर्टिकुलर टाइम पे 63% बचता है और एक पर्टिकुलर टाइम पे 37% बचता है. तो ये टाइम अगर T1 है और ये टाइम T2 है तो ये टाइम डिफरेंस है T½. ये टाइम डिफरेंस है T½. ये सिनॉप्सिस में किया हुआ क्वेश्चन है हम लोगों का. सो क्वेश्चन नंबर 30 का आपका आंसर आना चाहिए बॉम्ब. क्वेश्चन नंबर 30 का आपका आंसर आना चाहिए बॉम्ब. Are we on question number 32? Master question. Very nice. Very, very, very nice question. A radioactive sample S1 has activity 5 microcurie. A radioactive sample S1 activity AS1 is 5 microcurie. And sample number 2 का activity है 20 microcurie. इसका मतलब ये activity बेटा इसका 4 times ज्यादा है ना? 4 times ज्यादा है. You are expected to find, sorry, 10. I'm so sorry. 10, मतलब 2 times, okay, no problem. The half-life of S1 and S2 will be what? Given that sample S1 has number of nuclei double. अच्छा, okay. So number of atoms of 1 are double the number of atoms of 2. Right? Now see how to solve. Activity of 1 is the double of activity of 2. That means lambda 1 n1 is double of lambda 2 n2, right? But n1 is double of n2. So lambda 1, ek minute na, the radioactive sample S1 has activity 5 microcurie, right? And I'm so sorry, activity of 2 is double of activity 1. I'm so sorry students, lambda 2 n2 is double of lambda 1 n1. Right? So lambda 2 and 2 is double of lambda 1. N1 is double of N2. N1 is double of N2. So now finally N2 cancel. Lambda 2 is 4 times lambda 1.
देखो टाइम टू शुड बी वन फोर्थ ऑफ टाइम वन, लैम्डा इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टाइम एंड टाइम इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू लैम्डा, मतलब दूसरे का लैम्डा पहले से फोर टाइम्स है, दैट मींस दूसरे का हाफ टाइम या तो टाइम वन फोर्थ है, मतलब टाइम टू शुड बी लेस देन टाइम वन, तो टाइम वन का वैल्यू ज्यादा होना चाहिए और टाइम टू का वैल्यू कम होना चाहिए, सो आंसर शुड बी ऑप्शन ए, आंसर शुड बी ऑप्शन ए, बहुत अच्छा क्वेश्चन, वेरी नाइस, वेरी वेरी नाइस, व्हाट यू सी ऑन द बोर्ड राइट नाउ आर द सॉल्यूशंस ऑफ 28, 30 एंड 32, आर द सॉल्यूशंस ऑफ 28, 30 एंड 32, why this running comment your mind is going on, so that when you see the video, okay, you know which are the solutions, just to keep you posted. So this is question number 32. Are we on 33 now? Are we on 33 mein beta thoda iske liye ruk jao, nuclear reactor ke liye ruk jao, ha to do question mein aap nuclear reactor ke liye ruk jao, ek 17th question और एक 33rd क्वेश्चन, क्योंकि न्यूक्लियर रिएक्टर अभी तक मैंने सिखाया नहीं है, न्यूक्लियर रिएक्टर एज आई टोल्ड यू इज टोटली अ थ्योरेटिकल टॉपिक, तो आप अपने पुस्तक में आराम से देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट, यू जस्ट हैव टू रिमेंबर सर्टेन थिंग्स. आर वी नाउ ऑन 35th क्वेश्चन, आर वी नाउ ऑन 35th क्वेश्चन, आर वी नाउ ऑन 35th क्वेश्चन, the half life of radioactive sample x is same as that of mean life of other radioactive sample y, oh my god, half life of radioactive sample x is same as mean life of radioactive sample y, right, now aapko malum hai mean life is 1.44 times half life, so this is 1.44 times half life of sample y, that is half life of sample x is 1.44 times half life of sample y, right, you are expected to find out who will decay faster, who will decay faster, right, time of x is greater than time of y, that means lambda of x is less than lambda of y, that means activity of x is less than activity of y, that means y is more active, y is more active and therefore y will disintegrate faster, y will disintegrate faster, ऐसा सेम क्वेश्चन है बेटा, इसलिए मैं कैलकुलेशन नहीं करूंगा उसमें, 35 के इमीडिएटली बाद आप 38 खुद से सॉल्व करोगे, सिमिलर आर्गुमेंट आएगा और आपका आंसर आएगा ए, सो 35 एंड 38 आर ऑन सिमिलर लाइन, दोनों अच्छे क्वेश्चन थे. आर वी ऑन 36 बेटा रेडीमेड सिनॉप्सिस का पॉइंट है, इसलिए मैं टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, न्यूक्लियर रिएक्शंस में काइनेटिक एनर्जी मोमेंटम सब कुछ कंजर्व होता है, लीनियर मोमेंटम एंगुलर मोमेंटम एंड एनर्जी ऑल आर कंजर्व, सो 36 का आंसर दिल्ली, 36 का आंसर दिल्ली, 37th वेरी वेरी नाइस क्वेश्चन, वेरी वेरी नाइस क्वेश्चन, the radioactive isotope is being produced at a constant rate at x, dN by dt को उन्होंने x नाम दिया बेटा, dN by dt को उन्होंने x नाम दिया, half life of radioactive sample is y, th is equal to y, after some time the number of radioactive atoms become constant, then what is that value, right, n becomes constant, so what is that value, simple, dN by dt is equal to n lambda, right, therefore x is equal to n, lambda must be log of 2 to the base e upon half life, right, that means x is equal to n, this is log of 2 to the base e upon half life was y, aapko dhoondna tha n, aapko dhoondna tha n, so it should be xy upon log 2, it should be xy upon log 2, ab ye log 2 the base 2 log of 2 to the base e को ln 2 भी बोलते हैं, ln 2, इसको pronounce करते हैं ln, and this is called natural log, it is also called natural log, so 37th का बेटा आपका आंसर हो गया delta, 37th question का आपका आंसर हो गया delta, so what you see on the board right now are 35, 36, 37 and
38 of assignment number 3. 35 to 38. लास्ट टू इसके खत्म करते हैं और बाद में बाकी के क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वीक में ऐड कर सकते हैं, राइट? सो दिस इज द 39th नाउ. सो आई एम मूविंग ऑन टू 39th नाउ. सो आई एम मूविंग ऑन टू 39th क्वेश्चन. ब्यूटीफुल क्वेश्चन. An element A decays into element C by two-step process. A gets converted into B and helium. Then B gets converted into C and two electrons. Right? अब जब बेटा पहला ये A से B में गया, मतलब हीलियम मिला ना, तो अगर इसका एटॉमिक नंबर Z था और मास नंबर A था, तो ये हो गया Z माइनस 2, ये हो गया A माइनस 4. अब ये इधर कंटिन्यू हुआ, तो दिस इज Z माइनस 2, दिस इज A माइनस 4, एंड देयर आर टू इलेक्ट्रॉन्स. टू इलेक्ट्रॉन्स मतलब ये माइनस 2 हो गया, इधर ऑलरेडी माइनस 2 है, इसका मतलब यहां पे आ जाएगा Z 2 0s आर 0, सो दिस हैज टू बी A माइनस 4. मतलब ये हुआ कि इसका मास नंबर सेम है, राइट? लेकिन एटॉमिक नंबर अलग अलग है, सो दे हैव टू बी आइसोबार्स. राइट? एंड ए एंड सी हैव टू बी आइसोटोप्स, क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर सेम. ए एंड सी हैव टू बी आइसोटोप्स क्योंकि उनका एटॉमिक नंबर सेम है, मास नंबर सेम नहीं है. मुझे दोनों देखना पड़ेगा ना बेटा. सो एज पर द क्वेश्चन आपका आंसर हो गया ए एंड सी आर आइसोटोप्स. सो ऑप्शन ए आपका आंसर हो गया, ऑप्शन ए. क्वेश्चन नंबर 40. रेडियोएक्टिव न्यूक्लियस इनिशियल मास नंबर इज ए, एटॉमिक नंबर इज जेड, गिव्स यू थ्री अल्फा पार्टिकल्स एंड टू पॉजिट्रॉन्स. एक्स जेड ए गिव्स यू थ्री अल्फा पार्टिकल्स एंड टू पॉजिट्रॉन्स. हाउ मेनी यू टू पॉजिट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन नहीं है. इसका मतलब ये हुआ कि इसने 3 अल्फा पार्टिकल्स दिया, 2 पॉजिट्रॉन्स दिया, तो इधर जो नया एलिमेंट बनेगा y, उसका एटॉमिक नंबर क्या होगा और मास नंबर क्या होगा? एटॉमिक नंबर रिड्यूस इज बाय 6 एंड 2 8, राइट? सो दिस विल बी z - 8, ओके? एंड मास नंबर शुड बिकम, इट इज रिड्यूसिंग बाय 12, 0, राइट? सो दिस इज a - z - 4, बराबर ना? a माइनस z माइनस 4, सीधा सीधा आपको ढूंढना नंबर ऑफ न्यूट्रॉन टू प्रोटॉन. तो मास नंबर अपन, तो इसका न्यूट्रॉन नंबर और प्रोटॉन नंबर का रेशियो ढूंढना. तो चलो ठीक है, नया न्यूट्रॉन नंबर क्या हुआ था? a माइनस z वाज द ओरिजिनल न्यूट्रॉन नंबर. सो इट इज a माइनस z माइनस 4, a माइनस z माइनस 4, सीधा सीधा, बिकॉज ये 3 को मैंने निकाल दिया, वो तो इधर भी आ गया. सो इट इज स्ट्रेट अवे आंसर c. मुझे न्यूट्रॉन नंबर को प्रोटॉन नंबर ढूंढना है. पहले न्यूट्रॉन नंबर था a माइनस z और पहले प्रोटॉन नंबर था z. इनिशियली राइट? एंड देयरफॉर नाउ देयर आर थ्री अल्फा पार्टिकल्स गोइंग आउट एंड टू पॉजिट्रॉन्स गोइंग आउट, करेक्ट? मुझे मास नंबर अपॉन एटॉमिक नंबर नहीं ढूंढना है, प्लीज बी केयरफुल. मुझे मास नंबर अपॉन एटॉमिक नंबर नहीं ढूंढना है, मुझे न्यूट्रॉन नंबर अपॉन प्रोटॉन नंबर ढूंढना है. इज दैट क्लियर? बी वेरी केयरफुल प्लीज, बिकॉज़ स्टूडेंट्स मे मिस अंडरस्टैंड दिस आंसर इज डेली, बट आंसर इज सी. सो दिस वाज क्वेश्चन नंबर, सेट ऑफ क्वेश्चंस ऑन द बोर्ड 39 एंड 40, राइट? आई विल बी कवरिंग द अदर क्वेश्चंस इन द नेक्स्ट क्लिप्स, मोस्टली देयर विल बी 8 8 वी एंड सो ऑन. नेक्स्ट लेक्चर में अपना चैप्टर खत्म हो रहा है. नेक्स्ट लेक्चर में अपना चैप्टर खत्म हो रहा है. थैंक यू वेरी मच.